गुड मॉर्निंग. फर्स्ट टॉपिक ऑफ टुडे इज़ डिस्टेंस टाइम ग्राफ ऑब्लिक डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ. मीन्स ऑन एक्स एक्सिस यू विल टेक टाइम एंड ऑन वाई एक्सिस यू विल टेक डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट, वन एंड द सेम थिंग इन केस ऑफ बॉडीज मूविंग इन अ स्ट्रेट लाइन. एंड नाउ सी, आई हैव प्लॉट अ ग्राफ बिटवीन डिस्टेंस एंड टाइम. दिस इज़ अ स्ट्रेट लाइन ग्राफ. सपोज, व्हाट डज इट मीन? इट शोज दैट जैसे जैसे टाइम पास हो रहा है, टाइम बीतने के साथ साथ द डिस्टेंस इज सेम. That means body is not changing its distance. Suppose it is 5 meter. That means it is not changing its distance. Means body is at rest, it is not moving. Now suppose you get this kind of graph in distance or displacement time graph. This is a graph. Now bodies cover equal distance in equal interval of time. This is the time, this is the distance. In equal interval of time, body is covering equal distance. So it is a uniform motion. If it is a curve, then it is a non-uniform motion, means unequal distance in equal interval of time. That means suppose in first 5 seconds body is covering 1 kilometer, in first 10 seconds body is covering 1 kilometer, in next 10 seconds body is again covering 1 kilometer. That means this is a uniform motion. Suppose here in first 10 seconds body is covering 1 kilometer, in next 10 seconds body is covering 0.5 kilometer like this. This kind of graph you will get over here. That is a non-uniform motion. So that means if displacement time graph is a curve, then it is a non-uniform motion. If it is a straight line making some angle with the x-axis with the time, then it is a uniform motion. And if it is a straight line parallel to the time axis, then it says that body is at rest. Okay. Now next is, what is the application of this graph? Why we study these graphs? Now from displacement time graph, now you know that if displacement or distance is given to you, these two things are given to you, that is equal to speed or velocity. This we know the formula speed is distance upon time, and we know the formula velocity displacement upon time. Means agar aapko in teenon graphs mein अगर आपको डिस्टेंस डिस्प्लेसमेंट और टाइम गिवन है तो आप क्या निकाल सकते हो? डिस्टेंस, स्पीड एंड वेलोसिटी. नाउ सी दिस ग्राफ. दिस इज व्हाट, दिस इज एक्स सेम, ये डिस्टेंस है तो इधर भी क्या होगा? डिस्टेंस. इधर भी क्या, इधर क्या है? टाइम है. नाउ डिस्टेंस अपॉन टाइम, दिस इज परपेंडिकुलर एंड दिस इज बेस. वी नो दैट डिस्टेंस अपॉन टाइम इज व्हाट, डिस्टेंस अपॉन टाइम इज व्हाट, स्पीड. वी नो दैट. अब यहाँ से अगर हम यहाँ से डिस्टेंस लें, मीन्स अगर आप इस ट्रैंगल का परपेंडिकुलर लो और उसका बेस लो, यू विल गेट डिस्टेंस अपॉन टाइम. एंड वी नो दैट डिस्टेंस अपॉन टाइम इज स्पीड. मीन्स अगर आप इस ग्राफ का स्लोप निकालते हो, स्लोप क्या होगा? इसका परपेंडिकुलर अपॉन बेस, दैट इज इक्वल टू द स्पीड ऑफ वेलोसिटी. सो वन ऑफ द एप्लीकेशन ऑफ दिस ग्राफ इज, फ्रॉम दिस ग्राफ वी कैन फाइंड आउट स्पीड और वेलोसिटी बाय फाइंडिंग द स्लोप ऑफ द ग्राफ. नाउ नेक्स्ट वी हैव वेलोसिटी टाइम और स्पीड टाइम ग्राफ. Again, different shapes can come. Now, suppose this is the same shape. That means body is not changing its velocity. That means body is moving with a constant speed or velocity. Iski velocity time bitne ke saath saath change nahi ho rahi. Second, see, equal interval mein equal velocity change ho rahi hai. Suppose pehle 5 seconds, next 10 seconds, 20 seconds. Body ki velocity hai 20. Phir kya ho gayi? 40. Phir kya ho gayi? 60. Equal time mein, yahan 15 kar lijiye. Equal time mein, देखो टाइम क्या है, 5 सेकंड का डिफरेंस लिया आपने, और बॉडी की स्पीड क्या है, 20 इंटरवल से वेलोसिटी क्या है, 20 से चेंज हो रही है. मींस इक्वल डिस्प्ले, इक्वल चेंज इन वेलोसिटी इन इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम. दैट मींस द वेलोसिटी इज इंक्रीजिंग. और आपको पता है जब किसी बॉडी की वेलोसिटी बढ़ती होती है, देन इट इज़ कॉल्ड एज एक्सेलरेटेड मोशन. ग्राफ कैन बी लाइक दिस ऑल्सो. टाइम बीतने के साथ साथ वेलोसिटी कम हो रही है, दैट मींस ब्रेक लगा रहे हो आप, यू आर अप्लाइंग द ब्रेक्स. In that case, it is a retarded motion. Means when the velocity is decreasing, it is a retarded motion. When velocity is increasing, it is an accelerated motion. Now, why we study these graphs? There are two applications. One is you can find out displacement, another you can find out acceleration. Now, why displacement? We know that velocity is displacement upon time. मीन्स अगर आपको डिस्प्लेसमेंट निकालना है तो आपको वेलोसिटी और टाइम का पता होना चाहिए. अब इफ वेलोसिटी एंड टाइम ग्राफ इज गिवन टू यू, देन यू कैन फाइंड आउट डिस्प्लेसमेंट बाय सिंपली मल्टीप्लाइंग द वेलोसिटी इनटू टाइम. नाउ सी हियर, अगर मैं क्या करूँ, अगर मैं इसका एरिया निकालूँ, दिस इज वेलोसिटी एंड दिस इज टाइम, दिस इज ब्रेड, दिस इज लेंथ. लेंथ मल्टीप्लाई बाय ब्रेड क्या हो जाएगा? लेंथ इज वेलोसिटी इनटू टाइम. तो ये क्या आ जाएगा आपके पास? डिस्प्लेसमेंट. मीन्स अगर आप इसका एरिया निकालते हो तो आपके पास क्या आ जाता है? डिस्प्लेसमेंट. सो फ्रॉम दीज ग्राफ्स, ऑल थ्री ग्राफ्स, वी कैन फाइंड आउट डिस्प्लेसमेंट. हाउ? बाय फाइंडिंग द एरिया अंडर द ग्राफ.
नेक्स्ट इज हाउ टू फाइंड आउट एक्सेलेरेशन. वी नो द फॉर्मूला ऑफ एक्सेलेरेशन, दैट इज चेंज इन वेलोसिटी अपॉन टाइम. हियर वेलोसिटी एंड टाइम बोथ इज गिवन, देन यू कैन फाइंड आउट एक्सेलेरेशन. हाउ सी दिस ग्राफ नाउ, दिस इज वेलोसिटी, सो दिस इज ऑल्सो वेलोसिटी. हेयर इज टाइम, वेलोसिटी अपॉन टाइम, दिस इज परपेंडिकुलर एंड दिस इज बेस. मीन्स अगर आप परपेंडिकुलर अपॉन बेस निकालो, वॉट इज परपेंडिकुलर अपॉन बेस, स्लोप. अगर आप स्लोप निकालो तो आपके पास क्या जाएगा, एक्सेलेरेशन. सो एक्सेलेरेशन इज वेलोसिटी अपॉन टाइम. सो फ्रॉम दीज टू ग्राफ यू कैन फाइंड आउट डिस्प्लेसमेंट एंड एक्सेलेरेशन. हाउ, डिस्प्लेसमेंट बाय फाइंडिंग द एरिया अंडर ग्राफ एंड एक्सेलेरेशन बाय फाइंडिंग द स्लोप ऑफ द ग्राफ. थैंक यू.